उलट ना ये फाड़ दी थे। फाड़ दे कहाँ गए हो यार? पीछे में आई गए एकदम से। तो पकड़िया पगलाएगा तो हम शुरू होगा खास चिराई गए। चिराई गए। फाड़ के देखो। हाँ तो पूरा एक पूरा पकड़ो। ऊपर कहाँ से आई गए हो? तू तो सारी जान ले लिए हमारे तेरे। हम ले जान को हमार जान नहीं लिए वो। आगा पकड़ो पूरा जाए। खींचो हरिया लाओ। हाँ कहाँ गए हो? अरे हाँ मारता नहीं तो यार पहुँच गए हो तू यार। यार खसिया हुआ यार, परेशान किया। ये कौन फंसे कि वहाँ मसाला पूरा चुप रहो यार। अरे गोड़ा बग लगा। कहाँ से आई जात हो? यह कुदनिया खसिया परेशान किया है। तो परेशान करे तो हम तू परेशान कहीं का बैठा। कहाँ जात हो? कहाँ जावा मसले में तो पूरा बैठा है। चलो बेटा फैलाओ। हाँ फैला। पूरा फैलाओ। अरे मिस्त्री बड़ा बढ़िया काम नहीं करा, भाग यार घमाई लियो। अरे यार घमाएगा हो तू एकदम से पहुराएगा। यही आओ तो बताई हम। अरे पूरी पुरानिया मनाई हन मरते। बूढ़ पुरानिया होते तो भाग जाओ काम छोड़ के। अरे वहीं जाकर घमाते हैं, फटाओ घमाओ का देखो। अरे पहुराएगा हम छोड़ के किया भाग आयो। चलाओ मरते। हाँ चलाओ तो काम हमें करे पड़। अरे यहाँ एकदम से पहुराएगा करे नीचे का करे आई गयो। खसिया लाई सी मरते। हंसिया ले जब चलाएगी तो वही चल जाते हो। यार नहीं क्या बताई यार। चल यार ला मसलवा। हाँ लाई थे। अरे पकड़ो। लाओ। कहाँ गए? कहाँ की रही? अरे यार ते तो ऊपर पहुंच गए एक भी यार। पकड़ देखो। वाह लो कठर वाले के काय भाग गए बाऊ? कुरई बना यार। अरे कुरई नहीं तो ते कुरई बेटी हम यार नहीं का कुरई पौरान है। कहाँ गए? अरे मिस्त्री का छोड़ा हमें उतारो यार। अरे यार वह कहाँ ते उड़ी गए बौराई गए बिल्कुल यार। उतरा तो बताई हम। धीरे नहीं हो पाई का? कमावा कैसे नहीं हुई? तू कहाँ गए? मिस्त्री बन गए हो यार। अरे तो बताई वो कितना कुरवे खाए। अच्छा वो कुछ छोड़ हमें पकड़ो हथवा हम नीचवा आई। आ मरते तू ही है आओ देखे। अरे यार दूर दियो तू तो ऊपर गिर पर ना। अरे तो तुहार गलती है, तुहार हाथ पकड़े केंद्र तो हमें कुदाई दियो। कहाँ गए हो? अरे मिस्त्री तरवा कहाँ बांधे खाए? वही का करत हो यार? हमें नीचवा कुदाई का है। तरवा नहीं बांध जाई। नहीं उन्हें बांधे तू वहीं चल आओ। तू आओ ये आओ। कहाँ गए हो? अरे मिस्त्री यहाँ। अरे यार वह का करत हो? अरे यार तू ही काहे काटत वाटत हो झूठो? ये करे काटे खाए। अरे मसाला झुरान जात हो का फेटे खाए। यार चलो यार चलो। अरे चाचा कहाँ गए हो? अरे यार वो क्या करत हो? चाचा